वर्ल्ड के सबसे डेंजरस रोड्स में से एक ये है हिंदुस्तान तिब्बत हाईवे। हिमाचल के किन्नौर वैली के इस हाईवे पर जब आप होते हो तो आपके सर के ऊपर होती है ये क्लिफ और साइड में हजारों फीट खाई। क्योंकि यहाँ के ज्यादातर पहाड़ मिट्टी के नहीं बल्कि चट्टानों से या इन बड़े बड़े रॉक्स से बने हैं। इसीलिए इन रोड्स को बनाने के लिए करनी पड़ी हाफ टनलिंग